द रोल ऑफ एज लाइक ए साधक इन दिस मटेरियल वर्ल्ड एज ए रूप सनातन. रूप सनातन दे आर कॉल्ड रूपमंजरी एंड लवंग मंजरी. तो रूपमंजरी लवंग मंजरी दे आर इटर्नली स्टेइंग इन हेयर गोलोक वृंदावन. सेम रूपमंजरी एंड प्रतिमंजरी और लवंग मंजरी ऑल्सो इन दिस लीला ऑफ लॉर्ड चैतन्य महाप्रभु दैट इज कॉल्ड रूप सनातन. एंड इन दिस प्रकट लीला दे आर एक्टिंग द रोल ऑफ एज लाइक ए साधक. दे आर नॉट साधक. रूप गोस्वामी सनातन गोस्वामी एक्चुअल दे आर नॉट साधक. दे आर सिद्ध बट एक्टिंग द रोल एज लाइक ए साधक. यू अंडरस्टैंड दिस संता प्रमुख नाम गणनति काल अवसानुकृत निद्रा आहार विहार विजित चतुन दिन चो राधा कृष्ण गुण स्मृति मधुर आनंदन सन्मोहित वंदे रूप सनातन रघुजुग श्रीजीव गोपाल. दे आर एक्टिंग एज लाइक ए साधक. दे आर क्राइम हेर इज राधन कृष्ण हेर इज गिरिराज गोवर्धन हेर इज दीला. दे आर क्राइम. दे आर एक्टिंग एज लाइक ए साधक. बट रूप सनातन दे आर नॉट साधक. दे आर कॉल्ड सिद्ध. You understand? These are there. And same time, Rupa Sanatan in Mahaprabhu's Leela in the form of Rupa Manjari and Radhi Manjari. So simultaneously, Sadhak and as like it, Sadhak. They are not. Sadhak means is what? Because the Jiva Tattva, that is called Sadhak. And though are not Jiva Tattva, it can assert that they are called Siddha. So true, what is coming? One is called sadhak, one is called siddha. Then, so how do you know who is sadhak and how do you know who is called siddha? That means what is the definition of sadhak and what is the definition of siddha? Sadhak, that is called the one who apart from bhajan and sadhana, free from all kinds of anartha, anartha nimitta. And, but roti manifests in their heart and they are qualified to take darshan to Lord. But some kinds of impediments come. And for this regard, he is not taking darshan to Lord. That is called sadhana. Are Siddha, they are eternal associate of Krishna. That means they are called Parikar, they are not Jivatattva. Yeah. So Jivatattva, they always absorb to serve to Krishna. Here Krishna means divine Guru Radha and Krishna. They are not feeling any kind of tiredness. 24 hours they absorb to serve their Ishtadeva. They are called Siddha. Yeah. As like Rupa Manjari, Roti Manjari, they are calling here Siddha. Siddha means they are Nitya Parikar. Here Siddha means they are called Nitya Parikar. They are eternal associates of Krishna. Krishna is Nitya Parikar. They are always in service to Divine Guru Radha and Krishna. What time they are sleeping, what time they are taking rest, you cannot to recognize. Always they absorb to serve to Ishta. They are called Siddha. This is that. And Sadhak, they are service. This is true. Their heart is neat and clean. But some kinds of impediments in their heart. This is that. Bhakti Rasamrita Sindhu Bindu. Sir Vishwanath Chakravarti Pad giving this definition. Who is called Sadhak or who is called Siddha? Rati Utpanna to Krishna. Rati manifested in their heart for Krishna. But some kinds of they are becoming impediments. For this regard, they are not qualified to direct take to darshan of Krishna. They are called Sadhaka Parikritita. As like Villamangala Thakur, Villamangala Dayo Sadhaka Parikritita.
Bhakti Rasamrita Sindhu, Srila Rupa Goswami Pad explained, who is the example of sadhak? Bilamangal Thakur. Bilamangal Thakur, before he absorbed with Chintamani. Bilamangal Thakur, he absorbed But later he gave up everything and he proceeded to Vrindavan. But on the way of Vrindavan, then again he attached with one bride. And bride bolte the. Ladki ko kya bolte? Bride. Huh? Stri hai na? माने मस्कुले फैमिली जेंडर लेडी तो ब्राइड के दर वो तो फैमिली जेंडर हो गया ना उसके प्रति आकृष्ट हो गए बिलमंगल ही आल्सो अगेन ही आल्सो अटैच्ड विद ब्राइड देन ही thinking why I again attached with the bride. उनके मन में क्या अनुशोचना हुआ? Repented. Then again he repented of his own faults. Then he also then he gave up everything and proceeded to Vrindavan. So that is called the sadhaka parikrishtita. So Bilamangal Thakur is called sadhaka. And Siddha, those are eternal associate of Krishna. Rup Sanatan acting the role of as like a sadhaka in the Lila of Lord Chaitanya Mahaprabhu. Actual Rup Sanatan and they are formed eternally formed in here. Transcendental world Goloka Vrindavan. Their form is there. Are here also acting the role of as like a sadhaka. They are not sadhaka, but acting, act, role kar rahe. साधक के भांति एक कार्य दिखा रहा है। रूप सनातन साधक नहीं रूप सनातन जीव तत्व नहीं किंतु कोई जीव यदि भजन करते करते ऐसे स्टेज पर आ जाए किंतु तथापि उनकी माने भाव अवस्था से गिरने की संभावना है इवन ही अटेन द स्टेज ऑफ भाव एंड सम चांस विल एंड फेल डाउन ये रहा कोई साधक भजन करते करते भाव अवस्था तक पहुंच जाए वहां से भी उनकी गिरने के चांस है किंतु जो नित्य सिद्ध है वो साधक के रोल कर रहे हैं किंतु उसके गिरने की संभावना नहीं है रूप सनातन साधक है सिद्ध है किंतु रोल किसको कर रहे हैं साधक उनके रोल इनकी गिरने की संभावना नहीं है ये दिखा रहा है तो इसलिए कह रहे हैं और एक ही साथ में वहां पर भी लीला चल रही है कहां पर नित्य गोलोक वृंदावन में लीला भी चल रही है राधा कृष्ण की लीला चल रही है और राधा कृष्ण लीला में वहीं पर रुति मंजरी लवंग मंजरी रूप मंजरी ये सब कुछ वहीं है और एक ही साथ में महाप्रभु की लीला में है वो भी लीला चल रही है रघुनाथ दास गोस्वामी रूप में और रूप गोस्वामी के रूप में सनातन गोस्वामी के रूप में ये लीला चल रही है ये तो विचित्रता है और यहाँ पर कैसे लीला कर रहे हैं एज लाइक ए साधक और फिर दूसरी कर रहे हैं महाप्रभु की लीला भी अप्राकृत है महाप्रभु की लीला कहाँ चल रही है नित्य लीला कहाँ चल रही है शतद्वीप धाम महाप्रभु के धाम शतद्वीप धाम वहीं पर शतद्वीप धाम में महाप्रभु की वहीं पर सनातन भी वहीं पर भी क्या बोले रूप मंजरी है रूप गोस्वामी पाद देखो एक ही साथ में तीन लीला एक ही साथ में चल जाए एक प्रकट एक अप्रकट और यहां से चल दिया शतद्वीप की लीला और वृंदावन की लीला और प्रकट लीला जिस समय महाप्रभु लीला कर रहे हैं कहां पर नवद्वीप धाम में प्रकट लीला चल रही है वहीं पर महाप्रभु रूप में है
और एक ही साथ में सतद्वीप धाम अप्रकट नवद्वीप धाम, वहीं पर भी महाप्रभु भी है वो लीला कर, और एक ही साथ में फिर वृंदावन में राधा कृष्ण लीला हो रही है। तो लीला में ये लोग सब शामिल है, राधा कृष्ण की लीला में, रूप गोस्वामी पास रूप मंदिर के रूप मंदिर में है, और महाप्रभु की प्रकट लीला में नवद्वीप धाम में है। रघुनाथ दास ने केवल रूप मंदिर के रूप गोस्वामी के रूप में, फिर सतद्वीप धाम में ये लीला चल रही है, वहीं पर भी रूप गोस्वामी पाद के रूप में। तो यही तो भगवान ये कहते हैं, अद्यावधि सही लीला करे गौर राय, कोनो कोनो भगवान देखी भाई, लीला तो नित्य ही चलते जा रहा है, और भगवान की ये लीला है किसी न किसी ब्रह्मांड में चल रही है। किंतु साधक जो है वो अभी शामिल नहीं हो रहा है, उजला में अभी तो ये बस साधक वो नहीं है, वो भाव दस में पहुंच जाते हैं। ठीक है, भाव दस में पहुंच जाते हैं तो अपने स्वरूप के परिचय हो जाता है, सब कुछ देखते हैं, लीला आदि करते हैं, लीला स्मरण हो रहा है, किंतु अभी उसमें प्रवेश नहीं हो रहा है। प्रवेश लीला में प्रवेश होता है जब प्रेम दशा, प्रेम संपत्ति दशा को प्राप्त कर करके है। ये हजार समझाने पर आपको कहां तक समझ में आएगा, ये भजन सपिक अभी ये सुनते जा रहे हैं, यही सुभाग है, वो भी सुन रहे हैं कि नहीं सुन रहे भगवान जाने, सुने तो वो भी सुने, भी सुनने पर भी उसके धारण की क्षमता होनी चाहिए ना, सुन रहे सब, किंतु जिसके जितने पूर्वजन्म की संस्कार है उसके अनुसार वो उसकी एक्सेप्ट कर करते हैं। आज समझ जिस प्रकार उदाहरण दिया जाता है, सूर्यकांत एक मणि होता है, एक मणि के नाम है, क्या मणि बताया, सूर्यकांत मणि होता है। सूर्य के तेज वहीं पर रिफ्लेक्ट होने पर वो द्वितीय एक सूर्य के भांति दिखाई पड़ता है, एज लाइक ए सेकंड शाइन। सूर्य एक है किंतु सूर्यकांत मणि यहां पर रहता है, वो सूर्य के रश्मि वहीं पर रिफ्लेक्ट होने से ऐसे आपको लगेगा वो ऐसे एक सेकंड सन जैसे, क्यों ना वो सूर्यकांत मणि में शक्ति है, वो सूर्य के रश्मि के जो है वो माने सूर्य के रश्मि का क्या रहता है, तेज जो है, है उस तेज को क्या कर लेते हैं, वो कलेक्ट कर लेते हैं, और वो इसलिए वो सूर्यकांत मणि को ऐसे देखने से ऐसे लगता है सेकंड सन। वही सूर्य के रश्मि जल में पड़ता है, स्थल में पड़ता है, पत्थर में पड़ता है, तो उतना कलेक्ट नहीं कर पाता। जिसके जितने आधार है, यही विश्वनाथ चक्रवर्ती उदाहरण दे रहे हैं, आधार जिसके जितना है उतना ही ग्रहण कर लेते हैं। जल में सूर्य के रश्मि पड़े, जल उतना ही आधार कर लेते हैं, जितना हो सके ऊपरी भाग वो गर्म कर, जल का ऊपरी भाग गर्म हो जाता है। मिट्टी में पड़े उसके उतना ही परिमाण वो मिट्टी को गर्म कर लेते हैं। तो हर वस्तु में सूर्य के तेज व रश्मि तो एक ही है, किंतु अपने अपने क्षमता के अनुसार, क्षमता के अनुसार वो ग्रहण करता है। ठीक उसी प्रकार साधक जो जितने परिमाण भजन आदि कर रहे हैं, और भजन करते करते अपने हृदय का जितना भी परिमाण वो निर्मल करा लेते हैं, हृदय से काम क्रोध लोभ मोह मात्रा जितना भी वो दूरीभूत कर सकते हैं, वो उतना ही चित्त निर्मल हो जाते हैं, और उतना ही वो वस्तु को वो एक्सेप्ट करते हैं। कथा तो सभी बोल रहे हैं, कथा तो हम भी सुन रहे हैं, आप भी सुन रहे हैं, किंतु आपके हृदय जितना ही परिमाण निर्मल हो रहा है उतना ही परिमाण आप एक्सेप्ट करते ग्रहण करते जा रहे हैं। आज इसलिए वही कहते हैं, ए बी सी डी सब पढ़ रहे हैं,
एक एक छोटे बच्चे को भी पढ़ाया जाता है ए बी सी डी, कैसे पढ़ाया जाता है, ए फॉर एप्पल, बी फॉर बॉल, सी फॉर कैट, डी फॉर डॉग, ऐसे बोलते हैं। और वही ए बी सी डी मैथमेटिक्स पढ़ा रहे हैं, जियोमेट्री पढ़ाया जा रहा है, मैथमेटिक्स में पढ़ाया जाता है, एलजेब्रा में, एलजेब्रा सुना क्या है, एलजेब्रा क्या पढ़ाया जाता है, ए प्लस बी होल स्क्वायर का देता है, वही ए बी सी डी का नहीं, ए प्लस बी होल स्क्वायर, ये माइनस बी होल स्क्वायर, ए प्लस बी प्लस सी प्लस क्यूब का दिया। चलो ऐसे सूत्र होते हैं ना, उस सूत्र के अनुसार पढ़ते जा रहे हैं। तो एक छोटा बच्चा ए बी सी डी पढ़ रहा है, और एक एक जो और एक जो मैच्योर जो लड़का जो है, जो 10 क्लास 12 क्लास में जो पढ़ रहे हैं, उसके भी ए बी सी डी पढ़ाया जाता है। और फिर मैथमेटिक्स जब जियोमेट्री पढ़ाया जा रहा है, जियोमेट्री क्या पढ़ाया जा रहा है, ए ए बी सी है, त्रिकोण कहा जाता है। देखो एक ही शब्द जो है ए बी सी डी कहां कहां पढ़ाया जा रहा है और किसको पढ़ाया जा रहा है, तो सभी वस्तु की तब पढ़ते हैं, सब सभी पढ़े, किंतु अपने अपने आधार के अनुसार एक्सेप्ट करते जा रहा है। तुम्हारे पास है लोहे में यदि जंग पड़ा रहे हैं, वो चुंबक उसके खींच नहीं पा रहे, इसलिए लोहे को क्या करना पड़ेगा, जंग साफ करो। यही हमारी जीवात्मा जो जब माया के द्वारा बद्ध हो जाते हैं, वो काम क्रोध आदि के लिए जंग कहा जाता है, ये जो साधन के तरह जंग को हटाना, हटा जो जितने पदार्थ हटा रहे हैं वो उतना ही परिमाण क्या हुए, वो ग्रहण कर लेते हैं, यही कहा गया है। बात कई उदाहरण दे, दो चुंबक रखो बीच में एक लोहा रख रहा, क्या होगा बताओ, दो चुंबक रखो, दो चुंबक रखो, इधर एक रखो इधर रखो, बीच में क्या रखो लोहा रख रहा है, वो बीच में जो लोहा चुंबक के भांति काम करेगा, देखो इधर एक चुंबक रखा इधर बीच में लोहा रखा ना, वो लोहा के चुंबक की वस्तु उसमें संक्रमित हो और वो लोहा ही चुंबक के काम कर देगा, और दोनों चुंबक के हटा दो लोहा कोई काम का नहीं रहेगा, आकर्षण नहीं करेगा, है कि नहीं। आप परीक्षा करके देखो, ये पर एक छोटा चुंबक रखो इधर चुंबक रखो, बीच में लोहा रख रहा, एक कैन पे रखो आप चुंबक के ऊपर मात्र रखो, देखो लोहे के ऊपर लोहा वो कैन पे खींच कर खींच खींच चुंबक के बाद निकल गया। तात्पर्य क्या है न, भगवत कथा आदि श्रवण करते करते ठीक से श्रवण करने पर चित्त निर्मल हो जाता है, और वही निर्मल चित्त में हमारे आधारत्व आ जाता है, वो हमारे आधार कंटेनर बन जाता है, जिसके हमारे आधार क्या कर वो भजन करते करते नाम भजन करते करते नाम ही तो कलयुग में प्रधान बताया ना, नाम ही करते करते आपकी हृदय निर्मल होगा, चेतो दर्पण मार्जन भव महा दावाग नहीं निर्वाप श्रेया कई वचन के वितरण विद्यावधि जीवन आनंद बुद्धि वर्धन प्रतिवर्धन पुण्यम साधन सर्व आत्म सर्पण परम विद्य श्री कृष्ण संकीर्तन नाम संकीर्तन के द्वारा, जितने परिमाण चित्त निर्मल होगा उतना ही परिमाण नाम में रुचि आएगी, नाम में रुचि हो रही कि नहीं देखना पड़ता है, कथा में रुचि होगा नाम में रुचि होगा। आज ये सब देखना और कृष्ण इतर विषय में अपने आप वैराग्य हो जाएगा। संसार में जीवों की सबसे खतरनाक वस्तु क्या क्या है बताओ, सबसे खतरनाक वस्तु है काम ही कहा जाता है, काम हो ये सब क्रोध हो ये सब पहले शब्द के ले लेते हैं, जीव इस संसार में आकर के देहात्म बुद्धि हो जाता है, देहात्म बुद्धि होने से क्या होता है काम क्रोध के द्वारा क्या होता है बसीभूत हो जाता है, इसलिए काम क्रोधेर दासरी अत्तार राधिका
भ्रमित भ्रमित यदि साधु बनते पाए हैं, काम क्रोध के द्वारा वशीभूत हो जाता है। ये देहात्म बुद्धि हमारे जितने भी रहता है उतना ही परिमाण क्या होता है, काम क्रोध के द्वारा वशीभूत हो जाता है। शास्त्र में जितने भी कथा है वो हमें आकर के क्या सताते हैं, विदाउट रीजन है। तो उसी के तो पहले तो है, उसी के ये बड़े बड़े चट्टान है, पत्थर पर पड़ा हुआ है, उसी के उठाना है। दलदल में बड़ा पत्थर पड़ा रहता है, हम जब छोटे छोटे थे ना, बड़े बड़े पत्थर पड़ा रहता है, वो दलदल में हमने हिलते रहते हैं, है? तो दलदल होते ना कीचड़ में जो होता है, ऐसे दलदल होता है, उसे इधर हिलाओ तो फिर तो कीचड़ के लेकर उभर फेंकते हैं, है? और इधर हिला कीचड़ के उधर फेंकते हैं, और मुझे देख करके आनंद होता था, समझ में आया? कभी आप लोग खेले ही सब नहीं है, पोखर में जब पानी जब सूख जाता है, कीचड़ पड़ा रहता है, और कीचड़ में बड़े बड़े पत्थर को हम फेंक देते थे, है? तो बड़े बड़े पत्थर के फेंक करके ऐसे किसी का चार पांच हम लोग एक करके पत्थर के ऊपर रख देते, और पत्थर के इस तरह से हिल कर डूलते रहते, तो उससे क्या था कीचड़ जो है वो एक तरफ फेंकते रहते, उसके देख कर क्या आनंद होता है। तो उसी प्रकार जीव के हृदय में काम रूपी जो है ये बड़े बड़े पत्थर पड़ा हुआ है, हाँ सर, क्रोध तो कारण से होता है, किंतु काम की कोई काम जो है वो कोई कारण से नहीं बनता है, उनके कारण से और कारण से जो है तुम्हारे मन को क्या करते विकृत कर देते हैं, और उद्दीपन वस्तु के आ जाए और भी विकृत करता है, आज यही तो होता है। जीवों की हृदय में क्रोध कब होता है, हमारे भोग माने विषय भोग की वस्तु की कोई बाधा आता है तो क्रोध होता है। हम कोई वस्तु खाना चाहते हैं और कोई हमें मना करते हैं, उसे हमारे क्रोध आता है। बालक आग के पकड़ना चाहता है, माँ उसको आग को हाथ को पकड़ दे राग है, तो इसको हाथ के मारने के एक बाधा सृष्टि कर दी, मदर स्टॉप द हैंड ऑफ द बेबी, बेबी ही इज गोइंग टू कैच द फायर, बच्चा जो है आग के पकड़ने में जा रहा है, माँ क्या कर दी उसका हाथ को रोक देते हैं, बेटा ऐसे मत करो, हाथ मारे जल जाएगी, क्योंकि बेटा के क्रोध आ जाता है, आता है कि नहीं, माँ को थप्पड़ मारता है, बोले नहीं ये इसको मैं पकड़ना चाहता, अरे उसको पकड़ने से तुम्हारा हाथ जल जाएगी बेटा, किंतु मना नहीं चलता, तो उसने क्या होता है क्रोध हो जाता है। अच्छा काम किस लिए आता है आप बताओ, काम की कोई रीजन नहीं होता और काम के दिखाई नहीं पड़ता है, कि उसके नाम ही कहते हैं अनंग कहा गया, एक विचित्र है, काम के एक नाम ही क्या है अनंग, जिसका अंग नहीं है, है? उसके दिखाई नहीं होती, कारण नहीं है, कारण बिना कारण से तुम्हारे मन को सताता है, क्यों? यही तो विचित्र बात है, इसलिए कह रहे हैं ये हृदय क्या हम कैसे कर, उसके निकालें कैसे, इसे कहते कलयुग में और कोई उपाय के नहीं, एक नाम भजन के लिए महाप्रभु ही कर रहे हैं, महाप्रभु ही कर रहे हैं, जे तदर्पण मार्जनम भव माह दावक निर्वाप नाम संकीर्तन के नाम में रुचि हो जाए तो आपके सक्सेस, इसलिए नाम में रुचि हमें होनी चाहिए। इसलिए नाम की रुचि कैसे करें, फिर प्रश्न हो रहे हैं, बद्ध जीव के नाम में रुचि नहीं आता, उसके नाम में रुचि उत्पादन करने के लिए अनेक कार्य कुछ करना पड़ता रहता है, उसके सेवा में लगाओ, सुकृति में लगाओ, कथा में लगाओ, किसी में लगाना पड़ता है, जिस दिन अच्छा अच्छा आइए आइए, आप लोग कहाँ नहीं कहाँ से आए हैं,
ईस्ट ऑफ कैलाश है। अच्छा आ जाओ। आप लोग आई नहीं कि अन्नपुर में आई नहीं? अन्नपुर में आई थी कि नहीं? नहीं अन्नपुर में नहीं आए थे। नहीं आओ क्यों? कैसे आप ये भी विचित्र बात है। बुलाते बुलाते मैं थक गया, आते ही नहीं। जीव स्वतंत्र है ना, भगवान तो बुला रहे हैं। नहीं भगवान हर समय बुला रहे हैं। और सब ठीक है? लेकिन मुझे बड़ा वो दुख हो रहा है कि बीच कथा में ये करना पड़ रहा है। बीच कथा में मैं आपको दोबारा से याद दिला रही हूँ। एक दिन दो दिन आए तो अरे आप ठीक है? ये भी क्या कर दो, हाथ लगा दो। अच्छा ठीक है, तुम भी तो भूल गई बिल्कुल। ये नहीं गोपी है। नहीं ये लोग के जाना है ना? अच्छा क्या आप लोग कैसे आए? बस में? बस में आए थे, टेम्पो ट्रेवलिंग करके आए। अच्छा अच्छा बहुत अच्छा, बहुत अच्छी। तुम्हारा नाम क्या है? जसस्वी। जसस्वी महाराज जी इसके बहुत अच्छे दे रहे हैं। गद में को बंधन की पटरी पर पैदल ले जाइए लड़के से। नहीं अच्छी है, सुबह से रहो पैदल। में बहुत आपने मैं किससे बात कौन तारीख से 5 दिसंबर मैं 10 कैजुअल है, मैं 20 तक 4 तारीख तक 3 तारीख को मैं आ रहा हूँ। 3 तारीख को आ पा रहे हैं ना, तो 4 या 5 को जब भी आप लोग 4 को मैं फिर जा रहा हूँ। मेरा बंगाल जाने कलकत्ता जाने की मेरे फिर फ्लाइट है। 3 को दिल्ली में, 3 को मैं दिल्ली में। अच्छा जब आऊँगा तब कर लूँगा। दीदी मैंने नो न्यू दीदी है। अरे थोड़ा प्रसाद नहीं आप बस खाली हाथ में कोई सिर्फ आप आशीर्वाद दे दीजिए। आशीर्वाद तो देता हूँ ना, थोड़ा बहुत प्रसाद सबसे बहुत फील हो रहा है मुझे सच में। मेरे पास में आकर के कोई खाली हाथ में जाए तो वही नहीं सकता है। बस आप राधिका दासी पे कृपा करो, दोनों बच्चे भी हैं हॉस्पिटल में, वहीं से ही आ गए। आपकी सेवा में जल्दी से नियुक्त हो, आपकी सेवा में जल्दी से नियुक्त हो महाराज जी। बाकी वो दो वहाँ पर भी हाँ सब निकलते थे, निकलते थे प्रसाद से देखिए। चलो और उठा के ले वो है तो ये आ गए। आज और उठा के अच्छा लो ले लिया महाराज जी। महाराज जी यहाँ पर भी है। बस अब अपना हाथ रख दो। हाथ रख देता हूँ पूरा। ये आपका स्नेह महाराज जो हमारे लिए डोज बन जाता है। अच्छा
काल याद है ना, 15 तारीख है। अच्छा ठीक है, ठीक है, मैं पूछूंगा आपको। हाँ भूल मत जाना मुझे। अच्छा अच्छा यार ऊपर ही गिरा दिया इन्होंने राम महाराज जी। हाँ क्षमा, अब क्या क्षमा, अब हो गया जो हाँ क्या बोल हो गया। But my question, what is your question? About that thing in the Uttam Bhagavat says we are serving Krishna. What is the meaning exactly? Uttam Bhagavat, as like Narada Rishi, he looks sabar jangam dekhe nandi kitar murti jahaja netra pade ishtad visvot. Uttam Bhagavat, whatever he looks, automatically stimulation coming in his heart. This is the symptom of Uttam Bhagavat. And he looks the everybody servicing to Lord. Because we're serving Maya and Maya is an energy of God. Because we're serving Maya and Maya is an energy of Krishna. No. Maya is Uttam Bhagavat, he does not look Maya. He looks according to his mood. Because our Swarupa is serving to Krishna, or his service. But according to his mood, he is looking everybody's service. Even he looks at the end, Kamsa is servicing to Krishna. Yes. Krishna. Because servicing is that way. One is annoy and bathyrik. One means direct or indirect. This is the thing. Not because he sees that our Swarupa is already there, in the future will serve. Not because in the future our Swarupa will serve like this. Because after one time we'll get this Swarupa Siddhi, or then we'll go there. So he's seeing already this future, now. No? This is not the subject in there. Uttam Bhagavat, he looks. Everybody serve Lord according to his own mood. Sarva Bhutisu Japasyet Bhagavat Bhava Atman. भगवती भगवत आत्म स भागवत उत्तम उत्तम भागवत मीन दिस ही लुक्स एवरीबॉडी इज सर्विसिंग टू लॉर्ड हाउ अकॉर्डिंग हिज ओन मूड स्वरूप जीव स्वरूप ही इज लुकिंग और नॉट दिस इज अनदर क्वेश्चन यस दिस बुक वाज सेइंग अबाउट दिस टाइम एटर्नल टाइम एंड दिस मटेरियल टाइम इज एटर्नल टाइम दिस स्वरूप इज एटर्नल एंड मटेरियल टाइम We are here now, but after maybe many billions of births, we'll get there, Swarup Siddhi. So this is only material time, separating now from later. When Jiva is here, Baddha Jiva. So he is looking, Baddha Jiva here. Also his service. How is service? According to his mood. Kamsa is Baddha Jiva or not? But Narada Rishi is thinking, Kamsa also is servicing to Lord. How? Now he opposite way. Kamsa Jiva Tattva, Kamsa has Swarupa is there. But this is, but Narada Rishi's mood is his one. Kamsa he serves to Krishna. In opposite mood. Mani? Annoy. Bhatrik Bhagavan. Indirectly. Indirect service.
बैग छोड़, हाँ ले जा, कहीं बंदर ना ले जाए, ठीक से ले जाए। वो पीछे कौन, वो किसका रह गया था? Who left the bag? वो माधवी कहाँ गई? चलो अभी तो मैं जो कथा पढ़ने के लिए आया था उतना नहीं हुआ। जीव स्वरूप क्या समझेगा? अभी इसी के समझो। अच्छा अभी हम लोग 7 श्लोक हो गए। कबीर तो बोलते तो था प्रेम भक्ति सकाम में बजे अच्छा मोने मोक्ष गृहस्थ दाम तो हो गया। क्या हम 8 श्लोक में आज प्रवेश कर रहे हैं। सुनते हो कि नहीं? सुनता ही नहीं। क्या सुना कल? क्या बोला था? कौन सा श्लोक बोला था? अरे पुरुष दिन तो हुआ था, सुना ही नहीं। याद रखना चाहिए ना। नमस्ते सुदामने स्फुरदीप्ति दामने तदीय दराय विश्वस्य दामने नमो राधिकावि तदीय प्रियावि नमो अनंत लीलाय देवाय तुभ्यम। यहाँ पर सप्तव्रत मुनि धीरे धीरे दास्य भाव से लेकर के माधुर्य भाव में प्रवेश कर रहे हैं, क्योंकि कथा श्रवण की फल है लोभ उत्पन्न हो जाना। यदि कथा सुन करके लोभ नहीं हो रहा है तो समझना चाहिए कथा ठीक से श्रवण नहीं हो रहा है। जितने परिमाण हम कथा श्रवण करते जाएंगे उसी प्रकार हमें लोभ उत्पन्न होगा। किंतु यहाँ पर भी एक कथा भी बोलते जा रहे हैं। साधक जब भजन करते करते जब अपने स्वरूप की उपलब्धि कर लेते हैं उसी तक वो पहुंच जाते हैं, फिर आगे बढ़ते रहे। जैसे उदाहरण दे रहे हैं, किसी के स्वरूप सख रस दास कथा आदि सुनने में उसके आनंद आएगा, फिर दास से छोड़ करके और भी आनंद है, सख कथा भी आनंद आएगा। किंतु सख जिन उसके स्वरूप भी सख हो वो वहीं तक रह जाए और वात्सल्य आदि में उसके उतना रुचि नहीं रहेगा और सिंगार में तो और भी रुचि नहीं रहेगा। किंतु ये कब है? जब अनर्थ निवृत्ति हो, अनर्थ से मुक्त हो जाता है। जब तक जीव अनर्थ से मुक्त नहीं हो रहे तब तक सभी कथा को सुनने में आनंद आएगा। ये भी एक विशेष है। किंतु जब अपने स्वरूप में स्थित हो जाएगा, जैसे किसी के माधुर्य रस के स्वरूप है, सिंगार रस के स्वरूप है, गोपी बाबा, गोपी बाबा तो है ठीक है, उनके दास्य कथा सुनने में आनंद हो रहा है, फिर धीरे दास्य से फिर आगे जब डेवलप होगा सख रस में आनंद होगा, अर्थात दास्य से सख रस के आनंद होगा और सख रस से फिर वात्सल्य रस से अधिक आनंद होगा, फिर उनके जब माधुर्य रस में प्रवेश करे उसके आनंद और भी बढ़ जाएगा। लोभ उसी प्रकार, उसी की कथा लोभ कहा जाता है। एक वस्तु, एक जैसे उत्कृष्ट वस्तु पाने पर, प्राप्त होने पर, जैसे निकृष्ट वस्तु का हम छोड़ देते हैं। जैसे आप गुड़ खा रहे हैं, ये बात देखिए, गुड़ मलाश है, किंतु यदि आपकी अत्यंत उच्च स्तर के यदि मिठाई दिया जाए, रसमलाई दिया जाए, खर्चन दिया जाए, खर्चन समझते हैं, खुर्चन, खुर्चन दिया जाए, तब आप गुड़ नहीं खाओ, गुड़ आपके पास क्या लगे? बेकार लगे, क्योंकि हर वस्तु की हमारी उसी प्रकार साधक भजन करते करते और एक लोभ उत्पन्न होता है, वो भी लोभ जितना भी अनर्थ से आप निर्मुक्त हो जाओगे, काम क्रोध आदि से जितने भी आप निर्मुक्त हो गए और उतना ही उनके जो है
वो वस्तु प्राप्ति के लिए आनंद होगा। वो वस्तु हमें कैसे प्राप्ति, वो उसके लिए तड़पते रहे श्रेष्ठ वस्तु के लिए, है ये उदाहरण देते जा रहे हैं। अभी इसलिए कह रहे हैं सत्यव्रत मुनि दास भाव से शुरू किया है, नमामि शरणम करके, नमामि शरणम सच्चिदानंद रूपम रसद कुंडल गोकुले भजमान यशोदा व्योलुखलाब्धमान परामृष्टमत्तम तद्द्रुत गोकुल। ये नमामि यहीं से शुरू कर दिया, दास भाव से शुरू किया, करते करते सख रस में आ गया, फिर वात्सल्य रस में आ रहे हैं। ये किस प्रकार मां यशोदा बाल गोपाल को कैसे बांध दिया है, और उस समय गोपाल की ऐसे सुंदर मुखारविंद के दर्शन करके उनके हृदय में उल्लास हो रहे हैं। इसलिए सत्यव्रत मुनि कह रहे भगवान ने प्रार्थना कर रहे हे प्रभु इदंते मुखाम्भुजो, इदंते मुखाम्भुजो अवक्त नीलोय वितकुंतले सिद्ध रक्तिश्च गोपा मोश्चुंबित बिंब रक्ताधरं मे मनस्य विरास्तां अलंगलक्षलाव। सत्यव्रत मुनि कह रहे ये मां यशोदा आपके जब रस्सी के द्वारा बंधन कर बांध दिया, उस समय जो आपके मुखारविंद जो था वो एक सुंदर था, कैसे आपकी आंखों से आंसू की धारा कैसे प्रवाहित होती, वो भी एक बालक के देखने में सुंदर लगता है। काजल लगा हुआ है और उस काजल क्या हो गया ना, आंखों के आंसू के द्वारा जब प्रवाहित हो रहे, जब मानो गंगा जमुना एक ही साथ में प्रवाहित होते, और आप लोग जो इदंते मुखाम्भुजो अवक्त नीलोय, और विशेष करके आपके जो इतने सुंदर घुंघराले वाले बाल है, मस्तक के जो बाल है, और आपके मुखारविंद के किस प्रकार जो है आवृत करके रखे वो भी देखने में सुंदर है। इदंते मुखाम्भुजो अवक्त नीलोय वितकुंतले स्निग्ध रक्तिश्च गोपा, अहो मां यशोदा के द्वारा बार बार चुंबित आपके जो मुखारविंद वो भी कैसे लालिमा दिखाई पड़ रहे हैं। अथवा यहाँ पर टीकाकार कह रहे हैं राधिका आदि गोपियां आपके जो मुखारविंद के यानी कपोल के जो कपोल समझते गाल ये बार बार जब चुम्बन करते हैं उसमें एक सुंदर जो दिव्य प्राकृत जो लालिमा पड़ते हैं वो भी एक सुंदर रूप दिखाई पड़ रहे हैं। दोनों दिखा एक वात्सल्य भाव के द्वारा करें, एक सिंगार रस के द्वारा करें। इसे कहते हैं इदंते मुखाम्भुजो अवक्त नीलोय वितकुंतले वितकुंतले स्निग्ध रक्तिश्च गोपा, ऐसे सुंदर अपने मुखारविंद हमारे हृदय कुंडल में बार बार स्फुरित हित करे। कृष्ण के इतने सुंदर जो रूप दिखा दिया, ऐसे करते करते यहाँ पर आ रहे हैं ये नमस्ते स्तु दामने स्फुरदीप्ति दामने तदीय दराय विश्वस्त दामने नमो राधिका हुई तदीय प्रियाय न अनंत लीलाय देवाय तुभ्यम। हे दामोदर आपके उदर को बांधने वाली महान रज्जु को मैं प्रणाम करता हूँ। प्रातः काल में उन्होंने कहा भगवान के उदर में के अनंत करोड़ विश्व ब्रह्मांड है, यह कि रामलीला में भी दिखाया को ये जो कौआ देखा ये भगवान रामचंद्र की भी उदर में अनंत करोड़ विश्व ब्रह्मांड के देखा, और कृष्ण लीला में भी दिखाया यहाँ तक भी ब्रह्मा जी के समय जो है ब्रह्मा जी की उत्पत्ति कहां से हुई, नाम कमल से, और कमल कहां से निकले भगवान के नाभि से, और उसके नीचे जड़ कहां चल गए भगवान के उदर में, तो इसके मतलब भगवान के उदर से कमल निकले और कमल के ऊपर ब्रह्मा जी, तो इसके मतलब भगवान की उदर में अनंत करोड़ ब्रह्मांड भी है, एक नहीं अनंत करोड़, तो उसी प्रकार जो जिस कमर के मां यशोदा ने बांध दिया, किससे बांध दिया रज्जु से बांध,
इसलिए प्रणाम कर रहे हैं किस रस्सी को प्रणाम कर रहे हैं उधर के लिए प्रणाम कर रहे हैं जिस उधर में अनंत करोड़ ब्रह्मांड याद रखना पड़ेगा इसके नमस्ते दाम ने उस दाम को भी मैं प्रणाम करता हूँ दाम ने रस्सी स्पुर दीप्ति धाम ने जी निखिल ब्रह्म तेज के जो आश्रय स्वरूप अनंत गुरु जी वो भी ब्रह्म तो है ब्रह्म क्या है भगवान की तेज जो है शरीर के जो है नख कमल की भगवान की अंग कांति की तेज ब्रह्म कहा जाता है इसलिए उसी किसी के कह रहे त्वदीय राय तो आपके उदर के भी प्रणाम विश्व चर अचर जीवों के जीव जहां पर विराजमान होते हैं चर मन चलने वाले अचर मन जो चलने वाले स्थिर और चलन सभियों के सब आपके अंदर भी तो रहता है जब विश्व ब्रह्मांड जब कुछ लय प्रलय हो जाता है सब कहां जाकर के सब कांडों से विष्णु में ही जाकर के आश्रय लेते तत्व सिद्धांत में सब कारण दुखसाई विष्णु में ही आश्रय लेते फिर भगवान की इच्छा होती है वो कारण दुख विष्णु से बाहर आ जाता है यही वो कारण से विष्णु कौन है वही संग भगवान ही तो है कि वो अनंत स्वरूप में प्रकाश आ जाता है स्वयं कृष्ण स्वयं कृष्ण बलदेव प्रभु है बलदेव संकर्षण मूल संकर्षण कारण दुख सही गर्भ दुख सही खिर दुख सही विष्णु और फिर शेष रूप में भगवान एक ही तत्व है तत्व एक स्वयं भगवान और उनकी बलदेव प्रभु स्वयं कृष्ण बलदेव प्रभु में प्रकाशित हुए फिर बलदेव प्रभु से संकर्षण मूल संकर्षण कारण दुख सही गर्भ दुख सही खिर दुख सही और फिर शेष साई भगवान के रूप में प्रकट हुए तो शेषाई भगवान नीचे है और ऊपर कहां पर दिया वृंदावन श्याम सुंदर उसी उसी प्रकार अनेकों प्रभाव वैभव आदि के द्वारा अवतार आदि के द्वारा प्रकाशित हुए और सभी एक साथ में कहां पर कृष्ण में वृंदावन श्याम सुंदर में है एक में वो परम तत्व एक ही परम तत्व कृष्ण है एक में वो परम तत्व सभी का चिंतन सत्ता वही कृष्ण एक है और उसमें अनंत शक्ति भी है शक्ति शक्तिमान में कोई भेद नहीं जिनका एक में वो परम तत्व साहब का चिंत सकता स्वरूप तद्रूप वैभव जीव प्रधान रूप है इसलिए उसमें कह रहे हैं ये प्रभु जो ब्रह्म जो है ब्रह्म तो आपके अंग कांति के ज्योति स्वरूप है और संपूर्ण विश्व के आधार स्वरूप आपके उदर के नमस्कार है जो उदर में अनंत करोड़ विश्व ब्रह्मांड समाहित है समझ में रहता है आपकी प्रियतम श्री राधिक के चरण में मेरा बारंबार प्रणाम है फिर कर क्योंकि यहाँ पर सप्तव्रत मुनि ऐसे भाव में आविष्ट हो गया होकर के अपने भाव को उद्गार कर रहे उद्गार मैंने प्रकाशित कर रहे क्या कर रहे राधा जी के नाम लेते जा रहे हैं आपके जो नमो राधिका तदीय प्रिया तदीय प्रिया आपकी प्रिया राधिक को मैं बार बार प्रणाम कर क्यों राधा जी के नाम अकस्मात क्यों ले लिया साडनली सत्यव्रत मुनि He took the name of Sumati Radhika. अकस्मात राधा जी के नाम क्यों किसने ले लिया नहीं यहाँ पर सत्यव्रत मुनि ये कहना चाहता है जिस सिंगार रस में किसी को भी प्रवेश करना है राधा जी के आश्रय बिना नहीं जब तक राधा जी के आश्रय नहीं ले रहे सिंगार रस में प्रवेश अधिकार नहीं हो सकता आज इसलिए मैंने उदाहरण दिया मीराबाई के सिंगार रस में नहीं ले रहे सिंगारस में तो ले रहे किंतु उसमें ब्रज परकिया भाव में नहीं ले रहे भक्तिचंद प्रभुपाद ने ही विचार दिखा दिया है उन्होंने जीव गोस्वामी पाद के एक श्लोक लिख करके भेजा मैं तो सैम रंगे चद्दर उड़ाई सामने सिंगारस गोपी भाव है किंतु उसमें जीव गोस्वामी पाद ने क्या किया रघुनाथ दास के उस श्लोक को कोटेट करके भेज दिया जे जब तक मैं राधा जी के चरण आसन नहीं करोगे तो तुम्हें सिंगार रस में प्रवेश का प्रवेश अधिकार नहीं है ब्रज
परकीय रस भाव वो राधा जी के आश्रय बिना नहीं होते। इसलिए मैंने कहा था मेरा भाई के जितने भी कीर्तन है एक कीर्तन में कोई राधा जी की प्रशंसा नहीं किया हूं पर राधा जी के अनुगत स्वीकार करके दिखाया है। इसलिए भक्ति सिद्धांत प्रभुपाद ने कहा वास्तव रूप में मीराबाई के लोग प्रशंसा करते हैं किंतु वास्तव रूप में दिखा जाए वो शुद्ध भक्त नहीं है। क्यों शुद्ध भक्त नहीं है? ना ब्रज भाव नहीं है, मिश्र भक्त हो सकता है, द्वारका के परिकर हो सकता है, किंतु ब्रज के राजगोपियों की अनुगत शिकार ब्रज के गोपी भाव की प्राप्ति करने के लिए ये अति अवश्य। इसे कहते हैं राधिका दासी जी हो अभिमान शीघ्र मिले तब गोकुल है। इसलिए राधा गति का अनुगत अनारद्ध राधा पदम जुरेणु अनासिद्ध बिंदावटवी तत्पदांग असाम तद्भाव गंभीर चित्ता कोत श्याम सिंधु रसस्व। तो इसी प्रकार की वो हमारे यहाँ पर भी वर्णन करते हैं तदीय प्रिया हुई नम अनुमत लीला यह भी कहते जा रहे हैं अर्थात तदीय प्रियजन की कृपा द्वारा ही वांछित हो रहो वांछनीय सब कुछ सिद्ध हो सकता है। इस आशा से अब राधानी के प्रणाम कर रहे हैं। मैं जो कहा सत्यव्रत मुनि यही कहता है राधा जी के नाम उल्लेख होने से सभी गोपियों की यहाँ पर उपलक्षित हो रही है। बोले यह यदि कहो तो यहाँ पर राधा जी के केवल नाम कर रहे और दूसरी गोपियों के नाम तो नहीं ले रहे है। इस संदर्भ में कह रहे राधा जी मुख्यतमा है, राधा जी के नाम लेने से ही समस्त गोपियों की अपने आप नाम हो जाता है किंतु ये सारी गोपियां तो राधा जी के एक एक प्रकाश का विस्तार कहा जाता है। राधा हो गई समस्त गणेर विस्तार कृष्ण वंशा पूर्ति करे आराधने अतएव राधिका नाम पुराने मखाने। राधा जी के नाम किस लिए कहे? राधा नाम किस लिए? राधा जी समस्त प्रकार के कृष्ण की जो इच्छा को पूरा करती है इसलिए कृष्ण वंशा पूर्ति करे आराधने अतएव राधिका नाम पुराने मखाने। श्रीमती राधिका अकेली कृष्ण के सारी इच्छा को पूरा कर सकती है किंतु बहु काम के बिना नहीं रसे उल्लास। कृष्ण के प्रेम माधुर्य प्रकाशित है अनेकों काम का आदि के द्वारा। इसलिए श्रीमती राधिका कृष्ण की इच्छा जान करके वो स्वयं के न अनेकों रूप में प्रकाशित है। वही ललिता विशाखा रूप मंजरी जितने भी है वो राधा से अभिन्न कहा गया है। आनंद चिन्मय रस प्रतिभा विस्तार भोजन ये रूप दया करा ये ललिता सखी कोई और कोई नहीं है वो स्वयं ही राधा जी है। ललित भाव की प्रकाश करती है ललिता सखी के रूप में प्रकाशित है। विशाखा एक विशेष भाव की पूर्ति करने के लिए वो विशाखा सखी रूप में प्रकाशित है। इतने जितने भी मंजरिया है भी रति मंजरी ये रति मंजरी कोई नहीं कृष्ण के प्रति राधा जी की रुति जो है वही राधा जी जो रुति मंजरी के रूप में प्रकाशित है किंतु लीला में अलग रूप में दिखाई पड़ गई किंतु वास्तु रूप में भाव राज्य में अपराजित प्रेम राज्य में राधा से अभिन्न कहा गया। अभिन्न देयर आर नो डिफरेंस अभिन्न रूप मंजरी है को श्रीमती राधिका हर सर से मैनिफेस्ट द फॉर्म ऑफ रूप मंजरी है श्रीमती राधिका स्वरूप दैट इज रूप मंजरी और कुछ नहीं। तत्व दर्शन इसलिए कह रहे हैं सभी गोपियों की राधा जी की मुख्यतमा इसलिए उनको नाम लिया गया है। सर्वथा ही भगवत आराधना विशेष के कारण राधिका ही अनर्थ संज्ञा है अर्थात बुद्धपुत्ति के द्वारा इसका अर्थ समझा जा सकता है। इसलिए आपके अन्यतम प्रिया है उनको नमस्कार है इसलिए उनकी प्रणाम है। जैसे श्रेष्ठ व्यक्ति के प्रणाम करने से सबके प्रणाम हो जाता है कृष्ण के प्रणाम करने से सभी को प्रणाम हो जाता है तथापि शासन कथा पृथक हुए प्रणाम करने दोष क्या है? कृष्ण के प्रणाम करो
कृष्ण के प्रणाम के समस्त अवतार की प्रणाम हो जाता है, क्यों कृष्ण में ही तो सब अवतार है। तथापि कहते हम अलग करके भी करते हैं, जैसे राम की पूजा करते हैं, रामनवमी आते हैं राम की पूजा करते हैं, नाम के राम चंद्र निसिंह चतुर्दशी में निसिंह देव के प्रकट की करते हैं, सब स्तुति आदि करते हैं, तो क्यों करते हैं ना, वही कृष्ण ही राम के रूप में आया, वही कृष्ण ही नरसिंहदेव भगवान के रूप में आया। इसे दशावस्त्र कर केश बद्री तो नरहरि रूप जय जगदीश हरि, केश रूप मत्सर शरीर जय जगदीश हरि, वही जगदीश श्री हरि ही दशावतार रूप में प्रकट है। ये इसलिए दोष नहीं लग रहे, किंतु तथापि निष्ठा होने के नाते जब वो निष्ठा की परिचय आ जाता है तब अपने इष्ट देव के प्रति आ जाता है। श्री नाथे जानकी नाथे अभेद परमात्मा तथापि राम कमलोचन मम सर्वस्य जीवन, हनुमान जी कह रहे हैं मैं जन्म तत्व सिद्धांत में राम अथवा कृष्ण में कोई भेद नहीं है, तथापि हमारे राम में निष्ठा है। हनुमान जी का श्री नाथे जानकी नाथे अभेद परमात्मा, दोनों ही परमात्मा भगवत तत्व है, तथा मेरा निष्ठा किस में है, जानकी नाथ रामचंद्र में, रामचंद्र की मूर्ति दर्शन करके हनुमान को जो आनंद होता है, कृष्ण की मूर्ति दर्शन करके उन्हें आनंद नहीं होता, क्यों अपनी निष्ठा है। ये श्रीनाथ है जानकी नाथ है अभेद परमात्मा तथा भी राम कमल जन्म सर्वश्रेष्ठ जीवन, इसलिए कहते कृष्ण की नमस्कार करने से हो जाता है। इसलिए राधिका रूढ़ी संघा है, अतएव आराधना आदि के अपेक्षा बिना ही नित्य प्रिया है। यहाँ पर जो राधा जी का नाम जो आ रहे हैं, राधा जी के नाम कैसे रूढ़ी संघा कहते हैं जो सतसिद्ध है, संस्कृत में राध धातु से ही राधा शब्द निष्पन्न हुई है, क्या बोला सब शब्द निष्पन्न होता है, जो संस्कृत में कहा जाता है समस्त शब्द की उत्पत्ति जो है वो संस्कृत से है, रूट से होता है, उत्पत्ति होता है, है? तो ये राज शब्द से राधा शब्द, राज शब्द की अर्थ होता है पृथ्वी, हम लोग कहते हैं अपराध, राज और अपराध अप जो करके क्या कहते हैं अपराध, कि राज क्या है अप माने चले गए हैज गन, जब किसी के प्रति हमारी प्रीति चला जाता है वो अपराध हो जाता है, किसी के प्रति हमारी प्रीति चला जाता है उसका हम क्या कह जाते हैं अपराध कहते हैं, उसका प्रीति नहीं रहता है अपराध चला जाता है, अपराध है। जब प्रीति रहते हैं तो अपराध नहीं रहता, एक शब्द होता है, इसलिए राज शब्द के अर्थ होते हैं प्रीति, और ये प्रीति के मुख्य स्वरूप क्या है राधा, राज शब्द की अर्थ है प्रीति व सेवा, प्रीति और सेवा एक ही तात्पर्य जिसे कहते हैं, तो उसी प्रकार जो है ये प्रति रहने से सेवा बढ़ते रहता है, गुरु के प्रति प्रति होने के लिए गुरु प्रति हो जाता है, सेवा बढ़ते रहता है, और गुरु के प्रति हमारे प्रति नहीं रहने पर क्या होता है अपराध हो जाता है, उल्टा हो जाता है, तो गुरु अपराध कहा जाता है, वैष्णव अपराध, गुरु अपराध, नाम अपराध, धर्म अपराध, सेवा अपराध, नाम के प्रति प्रीति रहे नाम में रुचि होता है प्रीति होता है, नाम के प्रति प्रीति नहीं रहते नाम अपराध रहता है, नाम करने में रुचि नहीं होता, नाम सेवा में आनंद नहीं होता, नाम सेवा हम कहते नाम मत करो, क्या करो नाम सेवा करो, हम कहते हैं नाम सेवा करो, नाम मत करो, क्या करो नाम सेवा करो, ये भक्ति यही तो करते जा रहे, क्योंकि सेवा ही प्रीति के लक्षण है, इसी का इसलिए राधा जी ये राज शब्द जो यहाँ पर जो राज शब्द बोले का राज शब्द की अर्थ होता है प्रीति है, और अपराध अपराध शब्द क्या होता है जहाँ पर प्रीति नहीं अप्रीति, सिंपल है, एक प्रीति और एक अप्रीति, एक राज और जिसमें राज नहीं है प्रीति नहीं है,
इसलिए यहाँ पर कह रहे हैं राधा जी, राधा जी के नाम पर इसलिए प्रीति के आपसे प्रीति के कारण आपके सारे ही जन परिकर प्रिय है। हम किसको प्रीति कर रहे हैं? कृष्ण के हम प्रीति कर रहे हैं और कृष्ण किसको प्रीति करते हैं? राधा जी। इसलिए राधा जी की प्रीति करने से कृष्ण की प्रीति हो जाता है, क्योंकि राधा जी किसको प्रीति करती है? कृष्ण। और कृष्ण किसके प्रीति करते हैं? राधा जी। अच्छा यदि आप उल्टे करके हम कृष्ण की प्रीति करें राधा जी की प्रीति हो जाए है? नहीं नहीं, ये भी एक सिद्धांत दे रहे हैं। हम राधा जी की प्रीति करें तो कृष्ण में प्रीति हो रहा है, किंतु कृष्ण के प्रति करे राधा जी के प्रति नहीं हो सकता। चंद्रावली राधा जी के प्रति करते ही नहीं करते हैं? चंद्रावली कृष्ण के प्रति करती है, इसलिए किंतु राधा जी के नहीं करती है। तो कृष्ण के प्रति करने से राधा जी के प्रति नहीं आ रहे, समझ में आ रहे? चंद्रावली राधा जी के प्रति, चंद्रावली कृष्ण के प्रति करते हैं, तो हम कृष्ण के प्रति करें राधा जी की आएंगे नहीं, किंतु राधा जी के प्रति करो कृष्ण के प्रति आ जाता है। क्यों? राधा जी कृष्ण के अत्यंत प्रिया है, ये विशेष दिखा रहे हैं। अच्छा यदि कहो फिर आप तर्क उठाओ, क्यों राधा जी प्रीति कर, राधा जी की प्रीति कृष्ण होता है, चंद्रावली तो कृष्ण की प्रीति करते हैं, तो कृष्ण की प्रीति करने से चंद्रावली राधा जी के पास क्यों नहीं आई? चंद्रावली तो राधा कृष्ण की प्रीति करते ही करती है। बोले करने पर भी वो सर्वोत्तम नहीं है। कौन सर्वोत्तम नहीं है? चंद्रावली। चंद्रावली के प्रेम के द्वारा कृष्ण वशीभूत नहीं है, समझ में? चंद्रावली के प्रेम के द्वारा कृष्ण वशीभूत नहीं है, किंतु राधा जी के प्रेम के द्वारा कृष्ण वशीभूत है। इसलिए कृष्ण की प्रीति करने, कृष्ण की प्रीति करने से राधा जी की प्रीति नहीं, प्रीति हो अथवा नहीं है कोई संदेह रहता है, किंतु कोई राधा जी की प्रीति करे इसमें कृष्ण की प्रीति हो जाता है। ये किंतु राधा जी के प्रेम की सर्वोत्तम है और राधा जी कृष्ण के क्या करते हैं? वशीभूत करके रखते हैं, ये दिखा रहे हैं। इसलिए करें ये उन्होंने आपके प्रिय है इस बस इस विषय में क्या कहना है, इस प्रश्न में श्री कृष्ण राधिका प्रेम विशेष सूचित रहा, श्री राधा को नमस्कार है, अथवा आप जिनके प्रिय हो वो भी जगत वंदनीय है, श्री राधा का भी आपकी प्रिय है, अतः उन्हें नमस्कार है। अनंत परम वंदनीय होने के कारण राधा के साथ होने वाली रास क्रीड़ा आदि का वर्णन करने की इच्छा होने पर भी इस लीला में परम गोपनीय है। दूसरी कह रहे हैं ये कृष्ण जो रास क्रीड़ा आदि करते हैं, सर्वोत्तम जो लीला है कृष्ण की रास लीला कहा जाता है, उस रास लीला में राधा जी एकमात्र कृष्ण के वशीभूत करके रखते हैं, इसलिए कृष्ण के कहा जाता है राज विलास, कहा जाता है राज में विलास करने वाले, और राधा जी के कहा जाता है क्या है? रास की जो है वो कंट्रोल कर, कंट्रोलर कहा जाता है राशेश्वर। राधा जी के कहा जाता है राशेश्वर, कृष्ण के कहा जाता है राज विलास, राज में विलास करते हैं प्रेम का, किंतु कृष्ण रास के जो है वो कंट्रोल कर नहीं पाता है। इसके प्रमाण श्रीमद् भागवत में भी दे रहे हैं, राधा जी क्रोध से जो है वा मान करके रास नित्य करना बंद कर दिया और रास बंद हो गया। कृष्ण की राधा जी को मान बनाने के लिए राधा जी को बलात्कार से ले गए, ये दिखा रहे हैं। और वासंती रास में राधा जी मान करके जा रही है और कृष्ण सारे गोपियों के छोड़ करके सबके सामने राधा जी के पीछे दौड़ रहे, तो इसके द्वारा प्रमाण कर रहे हैं कि कृष्ण किस प्रकार राधा जी की प्रेम के द्वारा वशीभूत है। चंद्रावली चले जाते कृष्ण नहीं छोड़कर जाता, रास छोड़कर नहीं जाता है, किंतु राधा जी छोड़कर के गई, रास छोड़कर गई मान करके,
और कृष्ण उसके पीछे पीछे दौड़ रहे हैं। इसलिए इसके द्वारा ही प्रमाण दे रहे हैं कि आप के अत्यंत प्रिया जो है ये राधा रानी है। इसलिए कहते हैं आपकी और इस लीला के नमस्ते नम अनंत लीला अंत में कह रहे हैं आपके लीला भी तो लोकत लोकतरता और अभिप्रेत है और राधा आपकी लीला जो है अनंत है किंतु अनंत लीला कहने से राधा की मुख कहा जाता है। अच्छा जैसे हम उदाहरण देते हैं एकादशी की एक सब्जी बनता है कि नहीं बनता है, है? अनेक प्रकार के व्यंजन बनता है 50 प्रकार के बना लिए। अच्छा एक वस्तु नहीं बनता है पूरी बनते नहीं है और चावल नहीं बनता है तो कहते हैं हम व्रत रखा खाया तो सब केवल दो मुट्ठी चावल नहीं खाया और दो पूरी नहीं खाई कहते हम व्रत रखा कुछ खाया ही नहीं। हम वो केवल आटे के नहीं बना ना है और चावल बना नहीं कहते हम उपवास क्या रोज उपवास खाया तो सर कहते उस समय यदि दो आटे की रोटी बना देते पूरी बना देते अथवा दो मुट्ठी चावल दे देते बोला हो गया सब्जी तो एक ही है कौन से खाए नहीं बताओ पिठा की सब्जी खा ली केला की सब्जी की पनीर की सब्जी की पपीता की सब्जी बनाई आलू की सब्जी सारे दुनिया गड़ा खा लिया केवल तो बस वो भी चावल दो चम्मच चावल नहीं खाए बोले उपवास बोले मन सब खा जब क्यों ना ये जो अन्न व्यंजन जो कहा जाता है मुख्य रहता है कौन से मुख्य रहा चावल अथवा पूरी नहीं हो आटे की पूरी नहीं हो ठीक उसी प्रकार से राष्ट्र में राधा जी नहीं रही है इसलिए सब उपवास हो गए बोलो वृंदावन क्या है राष्ट्र में कौन नहीं रही वो राधा जी बस वही मानो पूरी अथवा चावल नहीं रही कहते हम व्रत कर लेते वही नहीं मानो है? कुछ खाए नहीं सब खाए पेट तो भर दिया और कह रहे हैं आम उपवास है कैसे विचित्र समझा है तो उसी प्रकार कह रहे हैं ये अनंत लीला में जो है रास लीला की कह रहे हैं और उस रास लीला में है राहज के साथ निरंतर क्रीड़ा पारायण अतएव अनंत लीला के नमस्कार है इस प्रकार अनंत पद द्वारा गोकुल से संबंधित सभी लीलाओं उद्दिष्ट हुए हैं क्योंकि राष्ट्रा कहने के बाद कृष्ण के जितने भी श्रृंगार सूचक जो लीला है श्रृंगार सूचक ट्रांसेंडेंटल कंजुगल पास्ट टाइम वो लीला नहीं हो रही दासा सख वात्सल्य भी हो जाए वो हमें रुचि नहीं रही जहां पर गोपियों के साथ अनेक प्रकार जो क्रीड़ा आदि हो है वो नहीं हो रहा है इसलिए राष्ट्रा में क्या दिखा रहे गोपियों के साथ कृष्ण के अनेक जो है घनिष्ठतम जो है लीला जा रहे जिसमें मधुपान लीला अच्छा कृष्ण सखायों के साथ मधुपान करते हैं मधुपान समझते हो ड्रिंकिंग द हनी विथ हिज फ्रेंड्स अच्छा कृष्ण तो सखायों के साथ मधुपान करते हैं उसमें आनंद नहीं क्योंकि राजला में ये मधुपान की लीलाओं की शामिल है राजला कहने से ये मधुपान लीला क्या है सम्मिलित है किंतु वो मधुपान लीला कैसे होनी चाहिए गोपी और कृष्ण के साथ सखाओं तो मधुपान करते हैं जंगल में जब गोचारण में जाते हैं कभी तो दस मधु शहद पान करते रहते वो राजला में नहीं ले रहे किंतु किंतु गोपियों के साथ जो मधुपान लीला हो रही है वो श्रृंगार रस में आ रहे ये विचित्र बात है। आज खाने में एक आनंद होता है एक व्यक्ति अपने घर में बैठ कर के दरवाजा बंद करके खाते हैं आनंद होता है चलो एक व्यक्ति बाहर में बैठ करके खा रहे हैं वो भी एक प्रकार होता है
एक व्यक्ति फिर अपने पत्नी परिवार जन के साथ एक टेबल में बैठ करके खाता है, वो एक आनंद होता है। देखो खाने खाना वही है, अलग कुछ नहीं बनाया, किंतु खाने के बैठने के स्थान और अपने परिकर अपने जनों के साथ खाने के एक आनंद अलग अलग दिखाई पड़ रहा है। और फिर पत्नी नहीं है, छुप करके कहां चले जाते हैं, पप में जाते हैं, कहां जाते हैं, पप में जाते हैं। अच्छा उसमें भी देखो और एक अलग ही आनंद दिखा रहे हैं, खाना वही है। ठंडी के समय शरीर को गर्म करने के लिए छोटे बच्चे को जा वो मकरध्वज और क्या बोले ब्लैक ब्लैक पेपर पीस करके ऐसे दिया में देते दिया को भी आज मकरध्वज देते तो छोटे सचटा अच्छा अच्छा आप बताओ मकरध्वज एक प्रकार के इंग्रेडिएंट है। अच्छा चलो वो भी तो है, देखिए एक ही सहेत पान कर रहे हैं किंतु अलग अलग हो रहे हैं। पत्नी के साथ बैठ करके वो क्या ब्रेड और हनी है सैंडविच अच्छा अच्छा खाती कि नहीं खाती है असले में आप जाते ब्रेड दे दिया हानी रख दिया ऐसे लगा हुआ हानी टोस्ट वो भी है। अच्छा पत्नी पत्नी के पति पत्नी बैठ करके हानी टोस्ट खा रहे वो एक प्रकार बच्चे के साथ बैठ करके आज परिवार जन के बैठ करके खा रहे एक ही वस्तु है और अपने प्रियतमा के साथ छुप करके जाकर के और उनके साथ बैठ कर खा वो एक आनंद होता है। एक ही हानी क्या बोले हानी टोस्ट किंतु खाने के लोगों की और व्यवहार की अलग होती जा रहा है और कुछ नहीं। इसलिए राष्ट्रा में दिखा जा रहा है मधुपा है नौका विहार जल विहार और बंसी चोरी अनेक प्रकार के ये समस्त 18 प्रकार के संभोग लीला एकत्रित होने पर उसके राजला कहा जाता है। देख वो भी गोपियों के साथ जब होती है वो भी उसमें क्या है प्रज्ञप्त भाव है विवाहित तो नहीं है वो राजला नहीं हुआ इसलिए कहते हैं यह पर भी कह रहे हैं अनंत पद के द्वारा गोकुल संबंध सभी लीलाओं के उद्दिष्ट हुए हैं। यह भाव है कि उन लीलाओं की नमस्कार है। यहाँ पर भी कह रहे हैं ये दामोदर पद के द्वारा सहज रूप में प्राप्त हुए नमो राधिका की तदीय प्रियाई राधा की वंदना करते हुए शास्त्र में ऐसे कहा गया ये किस प्रकार हम भजन साधन में परिपक्व हो हमारे भजन साधन का हम कैसे बढ़ाए कैसे आ जाए अनेक शास्त्रों से भजन करते करते किंतु भजन की परिपक्वता कैसे हो परिपक्वता हाउ मैच्योर हाउ माय भजन विल बी मैच्योर हमारे भजन परिपक्व कैसे हो तो उसके लिए कह रहे कृष्ण स्मरणम जननच प्रेष्ट निज समय तत्त कथा रत असो उर्जात वासन ब्रजी सदा कृष्ण स्मरण कृष्ण की स्मरण करो और कृष्ण के जो निज जन है पृष्ठ जन उनकी सानिध्य में ही होनी चाहिए और ऐसे से कथा हो उनकी प्रियजन की कथा जो है आप श्रवण करो इसे कहते तत्त कथा रत च असो उर्जात वासन ब्रजी सदा और ब्रज में वास करना चाहिए। ब्रज में कहां पर वास करें राधा आधिपत्य भूमि में रहना चाहिए है राधा पत्पत्य वृंदावन वृंदावन में तो सभी वास करते हैं किंतु वृंदावन में यह प्रकार है वृंदावन में जहां पर राधा जी के आधिपत्य हो जैसे सर्वश्रेष्ठ राधा जी के आधिपत्य स्थान कहां पर है
राधा तंत्र, जहाँ पर अन्न दूसरी की राधा जी के सुखी छोड़ करके और किसी के प्रवेश अधिकार नहीं है। चंद्रावली प्रवेश नहीं कर सकते। राधा कुंड ऐसे एक दिव्य अलौकिक स्थान है। वृंदावन में चलो, वृंदावन में तो चंद्रावली आ जाती है, गोवर्धन में भी चंद्रावली आ जाती है, किंतु राधा कुंड में जो लीला आती है वो चंद्रावली आ नहीं सकती। वहीं पर जोग मैं क्या करते हैं, सबको रूप देती है। इसलिए कहते हैं राधा कुंड में रह करके भजन की पूरी पार्टी श्रेष्ठता दिखा रही है। ये कुर्जात वासं ब्रज सदा, कुर्जात वासं ब्रज में जो वास जो कर रहे हैं, कहां पर वास होनी चाहिए, राधा कुंड ब्रज करने पर, यहां पर राधा कुंड की वास श्रेष्ठ कार्य है। इसलिए कहते हैं रागानुग भक्ति की यही विशेष वैशिष्ट्य दिखा, राधा कुंड गोवर्धन राधा कुंड आदि रसमय स्थानों स्थलों में सदा सदैव सदैव वास करे। सबसे सामर्थ्य होने पर शरीर के द्वारा वृंदावन में वास करें और शरीर के समर्थन नहीं होने पर मन से ही वास करें। जिस शरीर के द्वारा संभव नहीं हो रहा वृंदावन में वास करना, राधा कुंड में वास करना, तब मन के द्वारा वास करें। मन के द्वारा कैसे वास करें, ना उसी कथा को चिंतन करें। यह स्थान सिंगारसमय स्थान है, यह रसोद्दीपक और लीला उद्दीपक है। विशेषकर ललिता विशाखा आदि रूपंजरी आदि उनके अनुगत श्री रूप सनातन गोस्वामी के अनुगत में भजन करें। सिद्ध रूप में मानसिक सेवा ललिता विशाखा आदि रूपंजरी आदि के अनुसार करनी होगी, तथा साधक रूप से काय की सेवा रूप सनातन ब्रजवासी महानुभव के अनुसार अनुसरण करना चाहिए। एक साधक रूप और सिद्ध ये दिखाता है, अपने स्वरूप के अनुभव करके उसके चिंतन आदि करे। मने मने सिद्ध दिया करिया भवन, रात्रि दिने राधा कृष्ण करे सेवा। जो सिद्ध हो जाते हैं अपने स्वरूप के जो अनुभव कर लेते हैं, उस स्वरूप के अनुभव करके अष्टकालीन लीला आदि चिंतन करते हैं। और जिसको अभी नहीं हो रहे वो क्या करें, जिसके स्वरूप सिद्धि नहीं हो रहे माने अपने स्वरूप की उपलब्धि नहीं हो रहा है, वो क्या करें, क्या करेंगे, क्या कैसे भजन करेंगे। वो पहले अपने अनर्थ की निवृत्ति करें और वही नित्य सिद्ध प्रयोग के भाव माधुर्य की प्राप्ति करने के लिए उनके अनुगत में सेवा आदि करें। यही तो कहा दिया है। इसलिए दो प्रकार की उपासना कहा जाता है, एक सारसिक उपासना और एक मंत्रमय उपासना। उपासना कितने प्रकार का है, दो प्रकार का, सारसिक उपासना एक मंत्रमय उपासना। सारसिक उपासना अष्टकालीन लीला में डूबे रहते हैं, जो अपने स्वरूप की उपलब्धि कर लेते हैं प्रातः काल से लेकर के फिर प्रातः काल तक राधा कृष्ण की लीला आदि स्मरण करते हैं, अष्टकालीन लीला आदि करते हैं, वो बहुत उच्च कोटि के साधक कहा जाता है, सिद्ध महात्मा का। और जिसके अभी तक नहीं हो रहे क्या करें, मंत्र में उपासना करें। मंत्र में को क्या, एक एक मंत्र के लेकर उसके चिंतन करते रहे। जैसे हम गोपाल मंत्र जप करते हैं, कृष्ण गोविंद गोपाल, कृष्ण गोविंद और गोपी जन वल्लभ, यही मंत्र की उपासना करते हैं, इसको मंत्र राज कहा जाता है। उपासना दिखा रहे हैं मंत्र में उपासना। जिस प्रकार फूल की माला गुथना है, माला गुथने के लिए क्या चाहिए, फूल संग्रह करना है। अनेक प्रकार के बगीचा में अनेक प्रकार के फूल खिले हुए, लाल नील पीले अनेक फूल खिले हुए, सब फूल को क्या करो, चुन करके ले आओ और ले करके क्या करो, सुई और धागा लेकर के गुंथन करो। ये भी एक कला है, पुष्प गुंथन व माल्यहार गुंथन, ये भी एक कला है। कला से दिस द आर्ट हाउ टू मेक द गार्लैंड। आज और उसी प्रकार जैसे जैसे माला माला के नाम भी अलग हो जाता है, एक साधारण माला होता है और एक होता है क्या बोलते हैं, सबसे श्रेष्ठ माला क्या होता है, गज, क्या बोलते हैं, अरे ये फूल के तरह माला जी है, गज, अरे जैसे भूल गया उस दिन बोल रहे थे ना, बरसाना बोल रही
अनेकों फूलों के लेकर के बहुत कला के दर है। तो उसी प्रकार कहते हैं माला गंथन भी एक कला का है, सभी नहीं जानते। इसलिए कहते हैं ललिता देवी के अनुगत्य में गांधी मालती माला दिव दुहार करे। माला अच्छा नहीं होगा, ये कहां से माला लिया है, नीचे राख देंगे। ठाकुर जी के पहनना है ना, अच्छी बढ़िया माला लिया, हमारे गौर गंधु गुस्से मर गए, माला लेने से आपने बढ़िया माला लिया ना, ऐसे 2 रुपया की माला घटिया माला लेकर गुरुदेव के पहना दिया, जरूरत नहीं लगाने से लाने की जगह। वो डायरेक्ट बोल दिया, उनके देखना चित्रपट में देखना, बस जब बैठते हैं ना अच्छा माला पहनते हैं। आज ये घटिया माला कहाँ से, एक छोटा छोटा फूल सूख गया, वो भी 2-3 दिन से पड़ा हुआ, ठाकुर जी के पड़ा हुआ है ना, वो भी घटा गया पड़ा हुआ, उसके माला दिए। तुम्हारे बुद्धि आ गई हुआ, ये ठाकुर जी के प्रसाद है, बढ़िया करके माला लिया। गौर गोविंद गोस्वामी देखो जब प्रवचन दे ना, घटिया नहीं चाहिए, देना है तो अच्छा दो, खिलाना है तो अच्छा करके खिलाओ, नहीं तो नहीं, मत करो कोई बात नहीं, पैसा नहीं तो मत करो, सब विदुरानी की बात मत सोचो। है घर में हमारे है ही नहीं, पर कहीं पर जो छोटा केला सूखा केला है उसको दे दे, विदुरानी बन गया, विदुरानी मत बन, बढ़िया ले आओ, उन्होंने ऐसे ही बोलते है, नहीं तो मत लो, कौन मनी मन पहना दो, अच्छी गजराज क्या बोलते, मैंने काल तुम लोग कुछ सुनता ही नहीं है, बोलता ही नहीं है ना, याद रखते हो बस, इस कान से सुनते हो उस कान से, माला के नाम क्या है, अरे काल हम जा रहे हैं ना, मैंने कहा ये इतने पैसे क्यों ले रहे हो, 100 रुपया हमें बोला, 100 रुपया जो 150 रुपया, क्योंकि हाथ में और 50 रुपया देख लिया ना, देखो कैसे सुंदर माला है, उनके जितना चित्रपट देखो ना है, अच्छे अच्छे बोलते थे, शिष्य के इंस्पिरेशन थे, इंस्पायर करते थे, उनके देखो जितने भी माला है, उनके जितने भी चित्रपट अच्छा हुआ, नहीं शिष्य एक माला लेकर के आ गया, कोई बाजार में 2 पैसा भी सुखा हुआ, वो भी कहां से, पांडा लोग होते हैं, पांडा लोग कहीं से उठा करके लेकर के बाद पड़ा हुआ है, उसके बोले ठाकुर जी के प्रसाद कर रहे हैं, और पैसा 100 रुपया 2-500 रुपया दिया है। आज तो कहने के तब माला गंथन भी एक एक, मैं बार बार चित्र माला क्या बोले, गजमुक्ता ने गजमाला, गजराज माला ने मुझे बोल रहे,